ठीक है, अब्दुल बारी छूना। अच्छू, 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 अच्छू। अब्दुल बारी, तुमने 4 बार छींके और मैं कब से इंतजार कर रही हूँ। किस बात का इंतजार आपा? अब्बू ने सिखाए थे ना कि जब भी छींको तो अल्हम्दुलिल्लाह कहो। हाँ, वो तो मैंने मन में कहा, लेकिन तुम किस बात का इंतजार कर रहे हो? अरे जब भी छींको तो थोड़ा जोर से अल्हम्दुलिल्लाह कहो। ठीक है, लेकिन इंतजार किस बात का आपा? इसी बात का। जब तुम अल्हम्दुलिल्लाह कहते तो मैं यरहमुकुल्लाह कहती, लेकिन तुम्हें अल्हम्दुलिल्लाह कहते सुना ही नहीं। तो क्या तुम बिना सुने नहीं कह सकते हो आपा? नहीं, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि जो अल्हम्दुलिल्लाह कहे उसी को जवाब दो। आपा, लेकिन हम अल्हम्दुलिल्लाह क्यों कहते हैं? क्योंकि ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। अल्लाह के रसूल की सुन्नत? हाँ अब्दुल बारी, क्योंकि अल्लाह किसी के छींकने को पसंद करते हैं, इसीलिए हम छींकने पर अल्लाह की तारीफ बयान करते हैं। अल्लाह क्यों पसंद करते हैं? उफ, तुम बहुत सवाल करते हो। क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू व तआला सफाई और पाकीज़गी पसंद करते हैं। हाँ, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह क्यों? अरे जब भी हम छींकते हैं तो हमारे नाक, मुंह और गले के अंदर की सफाई होती है। तुम्हें पता है छींकने की स्पीड इतनी तेज होती है कि तकरीबन 160 किलोमीटर घंटे की स्पीड, जिससे गंदगी बाहर आ जाती है, जिन्हें छींकने के अलावा और किसी तरीके से बाहर नहीं निकाला जा सकता। और इससे दिमाग को आराम मिलता है और हमारा पूरा बदन हल्का हो जाता है। अच्छा, छींकने के इतने फायदे, लेकिन आपा इसमें अल्हम्दुलिल्लाह कहने की क्या जरूरत? अरे वाह, अल्लाह ने हमारे अंदर की गंदगी, बीमारी इस छींक के जरिए से बाहर कर दिए, जो और कोई नहीं कर सकता। तो क्या हम अल्लाह की तारीफ बयान नहीं करेंगे? हाँ, वो तो करनी चाहिए। या अल्लाह, एक छींक से इतनी चीजें हो जाती है। हाँ, और इसीलिए हम अल्हम्दुलिल्लाह कहकर अल्लाह की तारीफ बयान करते हैं कि उसने हमें इसके जरिए फायदा पहुँचाया। और आपा एक मिनट, अच्छू, अल्हम्दुलिल्लाह, अब तुम यरहमुकुल्लाह क्यों नहीं कहते? हाँ, तुम्हारे छींकने के अंदाज और आवाज सुनकर भूल गई। यरहमुकुल्लाह। चलो अब बताओ, यरहमुकुल्लाह क्यों कहते हैं? अब्दुल बारी, हमें सुबह स्कूल जाना है, अब सो जाओ, मैं तुम्हें कल बताऊंगी। मुझे पता है, तुम्हें नहीं मालूम। ठीक है, तुम जैसा भी समझो, लेकिन मैं सोने जा रही हूँ। ठीक है।